जहां भी हो तू इधर उधर की न बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। तू इधर उधर की न बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। उधर मत देखिए, मुझे आप इधर बात कीजिए। मैं तो आपको इतना देखूं कि आप मुझसे कहें कि नजर हटा लो। जी नहीं, ये नजर हटाना नहीं, मैं मेरे तरफ करके बात मुझे तो आप यूं भी इतनी अच्छी लगती हैं, इतनी प्यारी लगती हैं कि मैं आपकी आंखों में आंखें डाले रहूं, ये मेरा मन करता है। मैं छोटी मैं तो कभी ना नजर हटाऊं आपसे। जी धन्यवाद। आप इतनी अच्छी जगह बैठी हैं। धन्यवाद। नमस्कार। कल एक बार फिर से आजम खान साहब ने सुर्खियां बटोरी। कुछ एक जैसे पिक्चर आई थी, हीरो नंबर 1, खिलाड़ी नंबर 1, उसी तरह से आजकल ऐसा लगता है कि आजम खान साहब टारगेट नंबर 1 हो गए हैं। क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश की सियासत किसी भी पार्टी को करनी है तो वो मुख्य रूप से 4 पार्टी हैं, भाजपा, कांग्रेस, सपा और बसपा। कांग्रेस के पास कोई ऐसा चेहरा नहीं है जो जिसको आगे करके प्रियंका गांधी कितना यूपी में रहेंगे या देश की पॉलिटिक्स करेंगी ये अभी डिसाइडेड नहीं है। जो कुछ भी है वो प्रियंका गांधी ही उनका चेहरा हो सकती हैं। बसपा में जो चेहरा है वो मायावती जी हैं। तो अपने डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट और भाई आनंद कुमार तरह तरह के उनके ऊपर एजेंसीज का शिकंजा कस रहा है। और जो सपा में चेहरा है जो बीजेपी के खिलाफ बात कर सकता है वो मुलायम सिंह, अखिलेश यादव और आजम खान साहब हैं। मुलायम सिंह हो या अखिलेश यादव हो, उनके ऊपर अपनी समस्याएं हैं और कभी उनको किसी कोर्ट से राहत मिल जाती है तो कोई केस चलने लगता है, लेकिन वो भी बहुत आराम से नहीं है। प्रियंका गांधी के साथ वही रॉबर्ट वाड्रा का एक चक्कर है, वो उनके ऊपर कुछ ना कुछ केसेस चल ही रहे हैं, उसका इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। एक आदमी जो उत्तर प्रदेश की सियासत को समझता भी है, जानता भी है और बीजेपी के अगेंस्ट खड़े होने वाला था, वो थे आजम खान। मैं इसलिए बता दूं क्योंकि अभी मेरे जब मैंने लास्ट एपिसोड आजम खान पे, भूमाफिया पे किया था, तो कुछ लोगों ने खूब गंदी गंदी गाली दी है। मैं जानकारी के लिए बता दूं कि मैं आज तक आजम खान से मिला नहीं हूं। मैं कोई आजम खान का चहेता नहीं हूं, लेकिन प्रेजेंट केस में जिस तरह से लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर पार्लियामेंट में कुछ लोगों की आवाज को दबाने का काम अब सुनियोजित ढंग से किया जा रहा है कि भाई एक्सीडेंट है, वो सामने सामने दिखाई दे रहा है। आजम खान हो सकता है उन्होंने किस पैसे से बनाई नहीं बनाई वो एक अलग है, उनके ऊपर बहुत केसेस थोपे जा रहे हैं, उनके ऊपर केस लादे जा रहे हैं और अब कोशिश की जा रही है कि वो पार्लियामेंट में भी बोल ना पाए। इसके आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि जो सब समस्याएं हो रही है स्पीकर और देखिए, इस 17वीं लोकसभा में ओम बिरला जी जो सेकेंड टाइम चुन के आए थे भाजपा में, और उनसे सीनियर बहुत लोगों के नाम चल रहे थे कि कभी कोई कह रहा था कि भाई मेनका गांधी जी हो जाएंगी, कोई कह रहा था कि नहीं अहलूवालिया साहब हो जाएंगे, कोई रमापति राम जी का नाम ले रहा था और इस तरह के डॉक्टर वीरेंद्र कुमार का नाम चल रहा था। लेकिन इन सबको किनारे करके कोटा से दूसरी बार सांसद हुए ओम बिरला का नाम भाजपा ने स्पीकर पद के लिए किया। इनिशियली सबको लग रहा था कि भाई ये कितना अच्छा चला पाएंगे, नहीं चला पाएंगे, लेकिन उन्होंने अभी तक जिस ढंग से लोकसभा की कार्रवाई का संचालन किया है वो प्रेजवर्दी है और उतना अच्छा संचालन मेरी याद में इधर हाल के दिनों में नहीं हुआ है। चाहे वो मीरा कुमार जी रही हो, मैं किसी को कंपेयर नहीं कर रहा हूं, चाहे वो सुमित्रा महाजन नहीं हो, क्योंकि कुछ सोमनाथ चटर्जी को आप कह सकते हैं पर वो बहुत सीनियर थे। लेकिन ओम बिरला जी एक खासियत यह है कि उन्होंने अपना कनेक्ट सारे एमपी से कर लिया है। एक तरह का रिकॉर्ड उन्होंने बनाया है कि उन्होंने पहली बार चुन के आए हुए करीब करीब सारे एमपी को अब तक लोकसभा में बुलवा चुके हैं। जो 78 महिला सांसद आई हैं उसमें से सब लोकसभा में बोल चुके हैं, तो ये उनके पक्ष में एक बड़ी बात है। और जिस तरह से वो अभी तक कंडक्ट कर रहे हैं उससे उम्मीद जगी है कि लोकसभा शायद एक कोई प्रॉपर बहस का स्थान बन सके। कुछ चीजें और समझिए, स्पीकर के साथ एक डिप्टी स्पीकर होता है। अब स्पीकर तो खुद ये बन गए, इनको कोई डिप्टी स्पीकर नाम के पद को अभी भाजपा ने नहीं भरा है। उनके अपने कारण हैं। पुराने ट्रेडिशन के हिसाब से नॉर्मली डिप्टी स्पीकर का पद ऑपोजिशन को दिया जाता था, लेकिन इस समय किसी भी तरह से भाजपा कांग्रेस या डीएमके जो मतलब सेकंड और थर्ड लार्जेस्ट पार्टी है पार्लियामेंट में, उनको ये पद नहीं देना चाहते हैं।
उसके बाद उन्होंने ये पद ऑफर किया था बीजू जनता दल को, जिन्होंने डिक्लाइन किया क्योंकि उनके पास कोई एक नाम पे वो शायद फाइनल नहीं कर पा रहे थे। फिर वाईएसआर कांग्रेस पार्टी जो थी आंध्र प्रदेश की, उन्होंने उनको ये पद देने की पेशकश की थी, डिप्टी स्पीकर। लेकिन शायद वाईएसआर कांग्रेस पार्टी को एक दिक्कत यह है कि अगर वो इनके साथ कहीं अलाइन अपने को दिखाती है तो उसके वो जो माइनॉरिटी वोट्स हैं आंध्र प्रदेश में क्रिश्चियंस और मुसलमान के, और वो शायद उसको वोट में कहीं दिक्कत होगी, उसको इस तरह से किया जाएगा कि वो इनकी सहयोगी पार्टी है, तो शायद वो जो अपना एक अलग पैकेज की डिमांड पर कर रहे हैं आंध्र प्रदेश के लिए, उसमें दिक्कत होगी। अब इन्होंने अभी डिप्टी स्पीकर किसी को नहीं बनाया है। ऐसी उम्मीद की जा रही है कि शिवसेना को शायद ये मिले ये पद या जिसको भी दिया जाए, लेकिन अभी तक कोई डिप्टी स्पीकर नहीं है। उसकी जगह क्या हुआ है कि स्पीकर पैनल जो हर बार होता है डिप्टी स्पीकर के बनने के बाद भी, वो एक 10 मेंबर्स का पैनल बना दिया गया है। बीजेपी की तरफ से बहुत सीनियर लोगों को इसमें नहीं रखा गया है। किरीट सोलंकी जो अहमदाबाद से 3rd टाइम एमपी बने हैं, मीनाक्षी लेखी 2nd टाइम एमपी बनी है, रमा देवी 3rd टाइम एमपी बनी है, और राजेंद्र अग्रवाल। और वाईएसआर कांग्रेस से पीवी मिथुन रेड्डी, ये 5 लोग और 5 लोग और ऑपोजिशन की तरफ से होके ये टोटल 10 का पैनल बन गया है। देखिए, लोकसभा में 2-3 ऐसी वॉइसेस हैं जिन्होंने पिछले 1 महीने के अंदर अपनी जगह बना ली है। अधीर रंजन चौधरी हैं, बंगाल के हैं, कांग्रेस पार्लियामेंट्री पार्टी के लीडर हैं, और वो अच्छा बोल रहे हैं, लेकिन उनके जब वो हिंदी में बोलते हैं या अंग्रेजी, उनके पास अच्छे तथ्य हैं, अच्छे ढंग से रखते हैं। लेकिन जो इस समय जिसको कह रहे हैं कि वाहवाही लूटने वाले लोग हैं, जिनके ऊपर जिनके पास ज्ञान भी है, शब्द भी है, प्रेजेंटेशन भी है, उसमें महुआ मोइत्रा, आजम खान और ओवैसी, ये 3 लोग अपनी बात को मजबूती से रखने में, अपनी भाषा को ठीक से रखने में, संयमित रखने के साथ हैं। अब ऐसा लग रहा है कि इन्हीं 3 को टारगेट कर लिया गया है बीजेपी की तरफ से, क्योंकि अभी जब 1-2 दिन पहले महुआ मोइत्रा ने जब अपनी बात कहनी शुरू की और उनको के ऊपर टोका टोकी होने लगी, और उनको जिस ढंग से मीनाक्षी लेखी ने उनके साथ कंडक्ट किया, वो कहीं ना कहीं मीनाक्षी लेखी का वो पार्टिसन बिहेवियर दिख रहा था। Each time we oppose a bill, bring in a cut motion or move an amendment, and these are all purely hypothetical exercises given the brute majority this government enjoys. We run the risk of being labelled anti-national. Why are we in the opposition always at the risk of being called anti-national every time we disagree with this government on issues of national security, on issues of law and order, on issues of policing? Every time we disagree, this government, its troll armies, its propaganda machinery work overtime to call us terrorist sympathizers, to call us secular, to call us anti-national. Madam, I urge you, madam, I urge you to put the house in order, madam. The speaker may at any time prohibit any member from making any such allegation if the speaker is of the opinion that such allegation is derogatory to the dignity of the house, or that no public interest is served by making such allegation. Madam, just because they're 353 does not mean they will shout us down. I stand my ground. I stand my ground. The honourable member did not quote the point. You quoted the number. He did not. I have not made anything. I have not said anything against any single member, madam. Please. So collectively you are saying against the government. You not said it against one person. महुआ मोइत्रा जोरदार ढंग से बोल रही थी। वो कह रही थी कि अगर हम आपसे डिसएग्री करते हैं गवर्नमेंट से तो हम देशद्रोही कहलाए जाते हैं, हम एंटी नेशनल कहलाए जाते हैं, और उनसे बार बार कहा जा रहा था कि आप मेरी तरफ देख के बोलिए, मेरी तरफ देख के बोलिए। इसी तरह का कोई चीज आपने ओवैसी के साथ भी देखा होगा। जब ओवैसी साहब बोल रहे थे तो उनके सामने में अमित शाह साहब का काफी जुगलबंदी होती रहती है, और उसमें अगर आप ध्यान से देखिए तो अमित शाह जिस तरह से उंगली दिखा दिखा के मतलब पॉइंटेड ओवैसी को कर रहे थे, वो नहीं लग रहा था कि कहीं वो जैसा महुआ मोइत्रा ने कहा कि वो सरदार पटेल की कुर्सी पे बैठे हैं जो हिंदुस्तान के पहले गृह मंत्री थे, और उस कुर्सी की जो गृह मंत्री की कुर्सी की गरिमा होती है, क्योंकि हम लोगों ने राजनाथ सिंह को भी इस तरह से कभी इस
आक्रोश में और इतने आवेग में नहीं देखा था जिस ढंग से अमित शाह उस दिन बिहेव कर रहे थे और कई बार बिहेव करते रहते हैं। ओवैसी साहब और सबका सेक्युलरिज्म एकदम उभर कर आया है। जब राजा साहब बोल रहे थे क्यों खड़े नहीं हुए? उन्होंने काफी ऐसी सारी बातें की और रूल्स के हिसाब से नहीं, हम आराम से सुनते रहे। सुनने की भी आदत डाली ओवैसी साहब, इस तरह से नहीं चलेगा, सुनना पड़ेगा। प्लीज। इसी संदर्भ में जब रमा देवी का भी जो कंडक्ट था वो पहले आजम खान साहब की बात थी, उन्होंने कोई शेर पढ़ा और वो लगातार चेयर की तरफ देख के ही अपनी बात कह रहे थे। लेकिन अमूमन तो ऐसा होता ही है कि जब एक 542 लोगों की पार्लियामेंट है उसमें कुछ बोल रहा है तो उसकी नजर इधर और उधर भी हो सकती है। उनकी नजर शायद 2-4-10 सेकंड के लिए इधर उधर हुई थी, उसी पे रमा देवी ने उनको टोका कि आप मुझसे मेरी तरफ देख के बात करिए। और उन्होंने बहुत लाइटर वेन में उन्होंने मतलब उसमें कहां से आपत्ति हो गई और कहां से उसमें बदतमीजी हो गई और कहां से वो सेक्सीएस्ट रिमार्क हो गया, वो तो मतलब जो लोग इसके जानकार हैं खुद देख के तय करें। लेकिन उन्होंने कहा कि भाई जो भी उन्होंने कहा उसको फिर एक्सपेंज किया गया पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग से। और यहीं तक बात नहीं रुकी, जो नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन है उनकी जो चेयरपर्सन है रेखा शर्मा जी, उन्होंने तो कहा है कि उनके इस कंडक्ट पे उनकी मेमोरी बर्खास्त कर देनी चाहिए। टाइम्स ऑफ इंडिया में ये रिपोर्ट छपी है। मतलब वो नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन के जिम्मेदार पद पे बैठी है, इस तरह का बचकाना बयान उनको भी देने से मतलब कोई रोक तो नहीं सकता है, लेकिन वो किसके सामने अपने नंबर बढ़वाना चाह रही हैं ये तो वही जाने या भगवान जाने। इसमें ये जरूरी है कि जब भी ओम बिरला आ रहे हैं तो ओम बिरला थोड़ा कंटेन कर ले रहे हैं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। ये लोग जो बाकी लोग हैं ये लोग शायद उतना कंटेन नहीं करते हैं, इनको या तो इस एक्सपीरियंस की कमी है और इनमें वो जो एक जनरल एरोगेंस आज की तारीख में आ गया है पार्टीज में, नेताओं में भी आ गया है, किसी भी पार्टी को वो जनरल एरोगेंस भी है। स्पीकर की कुर्सी थोड़ी विनम्रता मांगती है, थोड़ा आयरन हैंड भी मांगती है, लेकिन दोनों का मिश्रण से ही चलाया जाता है। लेकिन एक चीज साफ साफ झलकती है, ओम बिरला जी बहुत अच्छा कंडक्ट करते हैं, लेकिन जब अमित शाह अपने पूरे जोश में आ जाते हैं और जब किसी को चुनौती देने लगते हैं या ताल ठोकने लगते हैं तो ओम बिरला जी भी शायद उनको कंटेन करने की नहीं कर पाते हैं। अब उसको किन कारणों से नहीं कर पाते हैं ये आप सब लोग बेहतर समझते हैं, लेकिन उनको कंटेन स्पीकर की कुर्सी पे बैठने के बाद भी ओम बिरला नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वो उनको देख के नहीं बात, उनकी डिबेट के आप देखिएगा 3/4 हिस्सा कभी भी देख लीजिएगा, वो स्पीकर को देख के नहीं बात करते हैं, वो उस मेंबर को कटाक्ष जो उनका होता है, जो उनके सटायर होते हैं, वो व्यक्ति विशेष या पार्टी विशेष की तरफ होते हैं, वो स्पीकर की तरफ देख के नहीं कहते हैं। हालांकि स्पीकर का बहुत इंसिस्टेंस होता है बार बार कि वो मेरी तरफ देख के बात करिए, मेरी तरफ देख के बात करिए। आशा है कि लोकतंत्र को स्वस्थ रखने के लिए लोकतंत्र के मंदिर पार्लियामेंट लोकसभा में स्वस्थ बहस होती रहेगी और बिना बात के ऐसी बातों का जो बहुत जो लाइटर वेन में है और जिसमें कहीं कोई डेरोगेटरी रिमार्क नहीं दिया गया है। हाँ, अखिलेश यादव जी का बदतमीज कहना बिल्कुल गलत था। अखिलेश यादव जी इतने दिनों से पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में हैं, संसद में रहे हैं, विधानसभा में रहे हैं, लेकिन आज भी शायद उम्र की वजह से वो इस तरह की अब स्लिप ऑफ टंग तो नहीं होना चाहिए, इतने दिनों से वो इसमें है, लेकिन इस तरह की भाषा किसी भी तरह से अपेक्षित नहीं थी और स्वीकार्य नहीं है। आशा है कि ओम बिरला निष्पक्ष रह के इस 17वीं लोकसभा में सबको बोलने का बराबर मौका देंगे और 2-3 लोगों जिनको टारगेट किया है उनको जरूर उनके लिए कवच बन के खड़े रहेंगे। धन्यवाद। आपको हमारा कार्यक्रम अच्छा लगा तो कृपया सब्सक्राइब करें और साथ में वो छोटी घंटी भी दबा दें, जिससे आपको जब भी कोई नया वीडियो, नया एपिसोड अपलोड हो तो आपको उसकी सूचना मिले।